बैक टू माय न्यू वीडियो। तो आज हम करने वाले हैं इसको मॉडिफाई। तो हो चुकी है पार्ट 1 में हमने देखा कि वो गाड़ी जो थी वो लग गई थी, इसलिए हमने ये ली। फिलहाल इसको मॉडिफाई करते हैं। चेक करो। तो गाइस फिर से चलते हैं मेन्यू में। तो ये है BMW।
तो गाइस आपको एक चीज़ दिखा दूँ। तो ये देखो इसका पंखा घूम रहा है। तो ये देखो कैसे कर रही है। तो यहाँ से ये खरीदते हैं। तो ये बाय कर लिया। तो फिलहाल इसमें तो यहाँ पर एंड करता हूँ इस वीडियो को। मिलते हैं अगले वीडियो में।